तो आज मैं अपना पीसी बनाने वाला हूँ। इस स्क्रू से मैं अपने मदरबोर्ड को टाइट करूँगा। स्क्रू लगेगा यहाँ पर, बाकी तीनों लग चुके हैं, ये आखिरी स्क्रू लगने वाला है और ये आखिरी स्क्रू भी लग गया है। मदरबोर्ड अच्छी तरह बैठ चुका है। तो पीछे की तरफ से ये चारों स्क्रूज बाहर निकल रहे हैं, आप देख सकते हैं। पीछे की तरफ ये तीसरा और चौथा पीछे वहाँ पर है, वो रहा। तो ये बहुत सारी वायर्स हैं जो मैंने आगे से निकाली हैं। नीचे की तरफ अब हम अपना PSU लगाएंगे। तो फटाफट PSU को खोल लेते हैं। इन्फॉर्मेशन जाए भाड़ में, हमें मतलब है PSU से। तो PSU की तार मैं आगे भेजता हूँ और 2 तारें मैंने आगे भेज दी ताकि ये अंदर फिट हो सके आसानी से। तो PSU को मैंने अच्छी तरह अलाइन कर दिया और अब अपने केस को नहीं, पहले हम स्क्रूज निकालेंगे जो हमें डब्बे के अंदर दिए गए थे। ओहो, एक गिर गया, वापस साइड में रख देते हैं। केस को घुमाएंगे अब और स्क्रू नंबर 1 लगेगा पहले। स्क्रू नंबर 2 भी लग गया है। अभी सिर्फ मैं अपने पीसी में मदरबोर्ड और PSU को ही लगा रहा हूँ क्योंकि बाकी सामान मेरे पास नहीं है और इतना अमीर नहीं हूँ मैं कि सारा सामान एक बार में ही ले लूँ। तो तीसरा स्क्रू भी लग चुका है। पीछे तारें देख रहे हो आप, सरदर्दी वाला काम होने वाला है आगे, मतलब दिमाग का दही होने वाला है। सारे स्क्रूज कस दिए। हाँ नहीं, एक पड़ा है, 4। तो मैंने अपनी पूरी ताकत से 24 पिन कनेक्टर तो लगा दिया, लेकिन बाकी तारें हम बाद में लगाएंगे क्योंकि अब हम इंस्टॉल करने वाले हैं अपनी प्यारी ग्रीन SSD को इस हार्ड ड्राइव बे में। क्योंकि इस केस के अंदर 2 हार्ड ड्राइव बेज हैं, क्योंकि मैंने सिर्फ एक यूज़ करनी है तो मैंने एक SSD के लिए यूज़ कर दी। चारों स्क्रूज कस दिए गए हैं, फटाफट इसे अंदर इंसर्ट करते हैं। डन। लेकिन साटा कनेक्टर लगाना भूल गया मैं, इसलिए पहले वो भी लगाना है। तो अब ये साटा केबल भी लगा देता हूँ मदरबोर्ड के लिए। तो 2 घंटे की बहुत ख़तरनाक मेहनत के बाद, इतना सब कुछ बिखरा होने के बाद, स्टैनली की मदद से, टूल किट की बात कर रहा हूँ मैं, काम हो चुका है। मदरबोर्ड और PSU का काम हो चुका है, SSD भी लग चुकी है। सारे मैंने कनेक्शंस लगा दिए। फ्रंट पैनल के कनेक्शंस बहुत मुश्किल थे, लेकिन काम हो चुका है एटलीस्ट।